मैं मोहम्मद असलम राष्ट्रीय लोकदल तहसील अध्यक्ष है। मैं कौन सा तहसील का? तमकही राज के राष्ट्रीय लोकदल चौधरी अजीत सिंह के सिपाही राष्ट्रीय लोकदल के। आपको क्या कहना है? मेरा कहना है उत्तर प्रदेश केंद्र सरकार 27 चीनी मिल कारखाना बने। इस सरकार के अंदर में गरीबों के कोई बात नहीं सुनवाई किया जाता है। किसी थाना में जाइए, तहसील में सप्लाई स्तर में जाइए, कोई भी किसी के गरीब के बात नहीं सुना जाता है। आप 2-2 हजार का नोट फार्म भरवा के वोट लेने की राजनीति किए। गोरखपुर में आए, आपने वोट लेने के लिए राजनीति करने आए हैं। मेरा राष्ट्रीय लोकदल माननीय जयंत चौधरी, माननीय डॉक्टर मसूद साहब, आप हमारा पार्टी राष्ट्रीय लोकदल है चौधरी अजीत सिंह। आज उत्तर प्रदेश सरकार के अंदर में गरीब जनता तबाह हो चुकी है। 27 चीनी मिल कारखाना बंद हो चुकी है। किसी थाना पर जाइए, तहसील में जाइए, जनता के बात नहीं सुना जा रहा है। मेरा चौधरी चरण सिंह थे, प्रधानमंत्री थे, उसके राष्ट्रीय महासचिव माननीय जयंत चौधरी। मैं राष्ट्रीय लोकदल है, मैं तहसील में आते हैं, थाना पर जाते हैं, मैं दरखास्त देते हैं, कोई भी हमारा सुनवाई नहीं करता है। सप्लाई स्तर में ये सप्लाई स्तर में रह जाता है, अपने समस्या कहता है, अधिकारी नहीं सुनने जाता है। क्या भारतीय जनता पार्टी के अधिकारी को कहने पर यहाँ तमाम अधिकारी को उनके किया जाता है। भाजपा के कार्यकर्ताओं के जेब में भरे जाता है। किसी थाना पर जाइए, किसी तहसील पर जाइए, कोई गरीब के बात नहीं सुना जाता है। तहसीलदार साहब के यहाँ दफा 34 में आपत्ति पड़ा है, उसके गरीब के आदमी तहसीलदार साहब ये भी बात नहीं सुने जाता है। नायब तहसीलदार साहब, ये क्या मोदी सरकार में ये अत्याचार जुल्म अत्याचार हो चुकी है? आप बतला दीजिए। उत्तर प्रदेश के अंदर सरकार मोदी जी आए, गोरखपुर आए, आने के बाद पैर धोने का नदी किनारे ना अपने जल पलान करने चाहते। मैं राष्ट्रीय लोकदल माननीय जयंत चौधरी साहब, माननीय डॉक्टर मसूद साहब, चौधरी अजीत साहब, आप भारतीय जनता पार्टी के क्या करता सप्लाई स्तर में आप जानते होंगे। यहाँ गोदाम में यहाँ सप्लाई किया जाता है। 2 बजे रात में समौर रोड पर गाड़ी से हिलाया जाता है। भाजपा करते हुए थैली में अधिकारी भरने का काम करते हैं। किसी थाना पर जाइए, किसी पूरा तरिया थाना पर कुछ सुनवाई नहीं किया जाता है। आप भेजिए, हमारा डर नहीं, भेजिए। मेरा नाम देखिए, मोहम्मद असलम नाम है। मोबाइल नंबर दिए, मोबाइल नंबर छोटका